हेलो, नमस्कार दोस्तों। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल CG रोजगार समाचार में स्वागत है। आप सभी साथियों का बहुत कमेंट आ रहा था कि हिंदी वेद माता में कैसे टाइपिंग करें, क्या पेज सेटअप होगा उबंटू लिब्रे ऑफिस में। इन सभी समस्याओं का निराकरण लेके मैं आया हूँ ये वीडियो। तो इस वीडियो को देखना ना भूलें, अंत तक बने रहेंगे वीडियो में। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लिब्रे ऑफिस ओपन कर लेंगे। ये हमने लिब्रे ऑफिस ओपन कर लिए हैं। इसमें हम सबसे पहले देखेंगे पेज सेटअप, कितनी मार्जिन रहेगी, कितना हेडर रहेगा, कितना फुटर रहेगा। जैसे कि मैंने राजनांदगांव वाले ज्ञापन में आपको बताया था कि कितना फुटर रहेगा, कितना हेडर रहेगा। जैसे कि इसमें हमारा जो फॉन्ट साइज रहेगा 14, लाइन स्पेसिंग रहेगा 1.5, मार्जिन जो है टॉप 9.0 सेंटीमीटर एवं राइट लेफ्ट एंड बॉटम 3.0 सेंटीमीटर का रहेगा। तो चलिए सेट कर लेते हैं। सेट करने के लिए सबसे पहले पेज सेटअप के लिए सबसे पहले माउस से राइट क्लिक करेंगे। उसके बाद पेज में जाएंगे। पेज में जाने के बाद यहाँ पे मार्जिन का ऑप्शन दिया है। उसमें जैसे कि बताया था मैं, आपका टॉप रहेगा 9 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे 9 सेंटीमीटर लिख लेंगे। ऐसे क्या हो गया आपका 9। उसके बाद फिर राइट लेफ्ट और बॉटम, तो अपना लेफ्ट रहेगा 3, राइट रहेगा 3 और बॉटम भी रहेगा 3। इस प्रकार से ये जो मार्जिन सेटअप है वो मार्जिन सेटअप हो जाएगा। इसको अपन अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद इसको ओके करेंगे। लाइन स्पेसिंग के लिए आपको करना ये है कि माउस से राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद पैराग्राफ सेलेक्ट करेंगे। पैराग्राफ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन शो करेगा, यहाँ पे लाइन स्पेसिंग का। वहाँ हमको यहाँ पे ऑप्शन रहेगा सिंगल, 1.5 लाइन, डबल, प्रोफेशनल, एटलीस्ट, लीडिंग और फिक्स्ड। तो हमको 1.5 लाइन्स करना है। उसके बाद फिर ओके करेंगे। अब रही बात टाइपिंग करने की। टाइपिंग करने के लिए सबसे पहले राइट साइड कोने में जो दिया है वहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे दिया है इंग्लिश USA। आपके में इंग्लिश USA लिखा रहेगा पहले, और उसके नीचे में रहेगा रेमिंगटन वेद माता। तो वेद माता को सेलेक्ट करेंगे। वेद माता को सेलेक्ट करने के बाद इसको मैं टाइप कर देता हूँ। मैं क्षमा चाहूँगा क्योंकि एक हाथ से मोबाइल रखा हूँ, तो मैं टाइप करके दिखा देता हूँ।